यस्यां मेधां देवगणः पितरस्य उपासते तया मां मध्यमेधया अग्ने मेधाविनं कुरु। नमस्कार। आज हम यहाँ उपस्थित हुए हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ, एक नई विद्या के साथ। वैसे तो ये बहुत प्रचलित है, बहुत इफेक्टिव विद्या कलर थेरेपी। जैसा कि आज आप सबको पता है कि एक महामारी फैली हुई है और उसके जो सबसे ज़्यादा दिखने वाले लक्षण हैं वो हैं सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा तरीका लेकर आया हूँ जिससे कि आप अपनी दवाइयों को साथ चलाते हुए, ध्यान देना, अपनी दवाइयों को साथ चलाते हुए जल्दी इफेक्ट को चाहते हैं यदि, तो आप मेरे इस तरीके को आज अपना लेना। इन तरीकों को अपनाने के कुछ नियम हैं। नंबर 1, इसका दिन में ही प्रयोग करना है। नंबर 2, यदि कोई स्त्री गर्भवती है या मासिक धर्म में है तो उस समय उसको इनका पालन नहीं करना, इस विद्या का प्रयोग नहीं करना। यदि इस को लगाने के बाद, इस विद्या का प्रयोग करने के बाद यदि कोई इरिटेशन हो तो तुरंत इन कलर्स को हटा देना है। रात्रि में इनका प्रयोग नहीं करना और इनका प्रयोग 4 घंटे के लिए करना है। तो आइए हम सीखते हैं कि कैसे कलर थेरेपी से आप सर्दी, जुकाम, खांसी व बुखार, इन चारों को सिर्फ 4 पॉइंट से, सिर्फ 4 पॉइंट और इन 3 कलर का प्रयोग, ये 3 कलर के प्रयोग से आप अपने आप को सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार, इन चारों से बहुत जल्दी निजात दिला सकते हैं। तो आइए प्रयोग करने की विधि सीखते हैं। सबसे पहले हम लेंगे नीला कलर, नीला कलर और हमारा अंगूठा। अब कैसे करना है, ये जो हमारा अंगूठा है इसके बिल्कुल यहाँ सेंटर पे एक पॉइंट लगाएंगे नीला, ऐसे ही बिल्कुल इसके ऊपर एक पॉइंट लगाएंगे नीला। इस प्रकार ये 2 पॉइंट लगाने हैं, एक बिल्कुल जॉइंट के ऊपर और एक जॉइंट से थोड़ा ऊपर। अब हम लेंगे पीला कलर, येलो कलर, और इसको लगा देंगे बिल्कुल यहाँ ऊपर नाखून के पास। इस तरह से हमने ये पीला कलर लगा दिया, इसके बिल्कुल नाखून के पास यहाँ पे स्केच पेन। और अब हम लेंगे एक ऑरेंज कलर बिल्कुल नीले कलर के सामने, यहाँ बिल्कुल यहाँ पे ऐसे। इन चारों रंगों का प्रयोग करके आप अपने सर्दी, जुकाम, खांसी व बुखार, इन चारों को बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही जल्दी ठीक कर सकते हैं। एक बार मैं दोबारा बता दूं, एक जॉइंट के ऊपर नीला, एक उसके ऊपर, उसके बिल्कुल साइड में ऑरेंज और सबसे ऊपर येलो कलर। इन चारों रंग का प्रयोग करके आप बहुत जल्दी सर्दी, जुकाम, खांसी व बुखार से अपने आप को बचा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। इति ओम शम।